आप सबको नमस्कार, खैर मकदम, आप सबका इस्तकबाल। अगर जिस्म के किसी कोने में आपका दिल वाकई धड़क रहा हो तो इसे अपने लिए या किसी अपने के लिए जरूर देखना। घिरती घटाएं, बरसता सावन और भीगती हुई यादें। कभी सावन सिर्फ मौसम तो नहीं था, सावन एक इंतजार था। लेकिन अब कोई नहीं कहता कि सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, क्योंकि अब न तो कोई बुलाता है और ना ही कोई आता जाता है। आसमान पर काली घटा छाती थी तो मन में जाने कैसी हलचल होने लगती थी। लगता था अब रिमझिम बारिश होगी, मिट्टी महकेगी और कोई आवाज आएगी कि रिमझिम के गीत सावन गाए। लेकिन अब एक अजीब सी चुप्पी है। और सच कहिए तो उस समय झूले सिर्फ पेड़ों पर नहीं पड़ते थे, दिल पर भी पड़ते थे। ठंडी भीगी हवा जब चलती थी तो दिल झूम कर कहता था कि सावन का महीना पवन करे शोर। लेकिन शोर अब भी है, ऐसा शोर है जो रूह को तर नहीं करता बल्कि रूह कपा देता है। पहले जब काली घटाएं आती और मन कहता काली घटा छाए मोरा जिया तरसाए, तो किसके लिए तरसता था मन? शायद तब पता भी नहीं होता था, बस ख्यालों में कुछ होता था जिसके साथ बारिश अंदर रूह तक भिगोती थी। कभी रिमझिम गिरे सावन की बूंदें जब खिड़की पर पड़ती थी और हम घंटों उन्हें देखते रहते थे। बारिश बाहर होती थी लेकिन भीगता मन था। कभी रिमझिम के गीत सावन गाए तो लगता था कि बादल भी हमारी तरह किसी की याद में गा रहे हैं। और कभी मन खुद ही कह उठता था बरसो रे मेघा मेघा, खूब बरसो। तब बारिश से डर नहीं लगता था, बारिश में भीगने का अपना ही आनंद था, या कह सकते थे कि एक नेक्स्ट लेवल स्वैग था। कभी प्यार हुआ, इकरार हुआ तो बारिश गवाह बनती थी। अब प्यार से ज्यादा सवाल होते हैं और इकरार से पहले शर्तें। पहले कभी एक लड़की भीगी भागी सी अचानक सामने आ जाए तो पूरा मौसम और खूबसूरत हो जाता था। और अब कहीं कोई भीगता हुआ दिख जाए तो हम ये नहीं कहते कि क्या बात है, बल्कि ये कहते हैं कि ये क्या बकवास है। सोचते हैं कि कपड़े खराब हो जाएंगे, मोबाइल खराब हो जाएगा, ट्रैफिक जाम हो जाएगा। बड़े तो बड़े, अब बच्चे भी बारिश में खेलने की जगह मोबाइल और इंटरनेट की आभासी दुनिया से बाहर ही नहीं आना चाहते। कभी सावन में हमें छतों पर उछलने, कूदने और नाचने का मन होता था। अब सावन की बारिश देखकर लोग छाता खोलते हैं और कार के शीशे बंद कर लेते हैं। कभी ताल से ताल मिला, ये कहा करती थी बारिश की बूंदें। लेकिन अब सड़क पर वाहनों की चें चें पों पों उस संगीत को निकल जाती है। कभी पानी रे पानी तेरा रंग कैसा पूछने का मन होता था, पर अब पानी का रंग नहीं, उसकी निकासी की चिंता होती थी। कभी बारिश में भीगना प्रेम था और अब बारिश में भीगना परेशानी है। कभी भीगी भीगी रातों में किसी के साथ बैठकर दुनिया भूल जाने का मन होता था। अब रात भी आती है, बारिश भी आती है, लेकिन सब मोबाइल लिए अपनी अपनी दुनिया में खोए हैं। कभी टिप टिप बरसा पानी रोमांस पैदा करता था, अब वही बारिश टेंशन पैदा करती है। कभी मेघा रे सुनकर लगता था कि मेघ जितना बरसे उतना अच्छा, लेकिन अब ज्यादा बारिश हो जाए तो हम परेशान, कम हो जाए तो परेशान। बहुत कम लोग होंगे जो बिना वजह अब कहें कि चलो सजना जहां तक घटा चले। अब सब कुछ स्वकेंद्रित है, सेल्फ सेंटर्ड है। सावन आज भी आता है, आज भी काली घटाएं घिरती हैं, आज भी बारिश होती है, लेकिन अब कोई नहीं कहता कि आज रपट जाएं तो हमें न उठाइए, क्योंकि अब हम बेतहासा दौड़ना और बढ़ना चाहते हैं। और शायद इसीलिए अब कोई यह भी नहीं कहता कि मेरा यार हंस रहा है, बारिश की जाए, क्योंकि अब हमें इन बेवकूफ़ियों के लिए वक्त ही कहाँ है। क्योंकि अब हम बड़े जो हो गए हैं, अब यहाँ कोई परवाह नहीं करता कि तेरी 2 टकिया की नौकरी में मेरा लाखों का सावन जाए, क्योंकि अब नौकरी लाखों की है
सावन 2 टके का और जिंदगी 2 कोने की। क्या पता था कि जिंदगी में एक ऐसा भी दिन आएगा जब बारिश तो होगी मगर बारिश में भीगने वाले लोग नहीं होंगे। हम बड़े होते गए, बारिश के दिन आए मगर हम काम में उलझे रहे। सावन आता रहा, सावन आया, बादल छाए मगर हम 9 नगद 13 उधार में फंसे रहे। कभी बारिश के मौसम में मिलने का बहाना चाहिए होता था, अब मिलने के लिए कैलेंडर में तारीख चाहिए। कभी बरसात के बहाने बेसबब मुलाकातें होती थी, अब हर मुलाकात का कोई ना कोई मकसद है। बारिश आज भी नहीं बदली, बादल आज भी वैसे ही घने काले हैं, घटाएं आज भी वैसे ही गिरती हैं, मिट्टी आज भी वैसे ही महकती है, पेड़ आज भी हवा में वैसे ही झूमते हैं। फिर आखिर बदला क्या? लगता है हम ही बदल रहे हैं। कभी कभी लगता है कि हम जिंदगी भर बड़े होने की, बड़े बनने की और उससे ज्यादा बड़ा दिखने की कोशिश करते रहे और इस कोशिश में छोटी सी जिंदगी कहीं पीछे ही छूट गई। तो अगर हो सके तो इस बरसात में कहीं अकेले खड़े होकर भीगते हुए सोचना कि क्या हम ऐसे ही बड़े होने के लिए बड़े हुए थे।